इस व्लॉग में एक स्टोरी सुनाऊंगा मैं आपको और हम कहीं जा रहे हैं, वो सरप्राइज है, यू विल फाइंड इट आउट इन अ व्हाइल। This is Kashmir and Me and welcome to another vlog. इस व्लॉग में एक स्टोरी सुनाऊंगा मैं आपको और हम कहीं जा रहे हैं, वो सरप्राइज है, यू विल फाइंड इट आउट इन अ व्हाइल। लेकिन ये स्टोरी स्टार्ट होती है 2 महीने पहले, जब मैं इस्लामाबाद से कराची ट्रैवल कर रहा था और मेरी ट्रेन रुकी थी लाहौर में। सो सिंस आई वॉज मेकिंग व्लॉग्स फ्रॉम सवात, देयर वॉज समवन हु रियली अप्रिशिएट द वर्क दैट आई डू एंड ही वॉन्टेड टू मीट मी। सो आई सेड ओके, my train stops at Lahore for a while, come if you want to say hi. So he came there and this happened. This guy, look at this, I can't take it from him, but I don't know, he's really insisting me to do this. My train is about to leave, I have to leave Lahore station. It has been a really amazing experience. Theek hai, to wo cake tha, maine apne friends ke sath wo cake share kiya and it really warmed my heart that how people can love you so much for the work that you do and how appreciative they can be of the hard work that you put into your work. And after that, Karachi mein heat wave aayi, bahut khatarnak heat wave. Ramzan tha, temperature was around, the real feel was around 48, 49. On one occasion it was around 50. So I started tweeting and I started posting about how hot it is in Karachi and how uncomfortable it is for us, the people who live in hostels and the people who have to go to the hospital every day and the universities, since we did not get any summer vacations. So a well-wisher, he asked for my address and I did not understand what was happening, so I gave the address. I thought somebody is sending a small gift or something, and then 4 to 5 days later I find out that a refrigerator has come to my hostel and a mist fan, and I was shocked as well as overwhelmed. अब आपके पास एक रेफ्रिजरेटर आया है, आपके पास एक फ़ैन आया है, आपको वो फैन भी एक मिस्ट फैन है, सो दीज बिग गिफ्ट, यू डोंट अंडरस्टैंड व्हाट यू हैव टू डू विद देम एंड इट रियली ब्रॉट्स अ गुड स्माइल, बट इट ऑल्सो ओवरवेल्म मींस टू एन एक्सटेंट दैट आई कुड नॉट कीप द गिफ्ट्स। सो आई टेक्स्टेड द पर्सन हू हैड सेंट देम that I cannot accept these and I'm going to donate these to someone else. So I thought of donating them to an orphanage. But the thing is that orphanages have big donors and trusts have big donors. Their name is known to a lot of people and so many people give them stuff in cash as well. So I thought, no, I should give it to some family. But then I started looking for people for 2 months, for 1 month actually. I started looking for so many people, but most of the people who I asked to tell me about any poor person, they told me that unke paas bijli nahi hai to ab fridge denge wo kya karenge fridge ka. So again I'm confused. Then someone told me to sell the fridge, get the money and give them money. I could not understand that because I wanted to donate in kind and my motive was to give this to a housewife who cooks twice a day and now she will have to cook only once a day, so that and in this hot weather she'll have a fan with her because we are not so much appreciative of our mothers and the female folk who work in the cultures at home. So now I am here in an area which I believe has a lower to lower middle class population who do have electricity but who do not afford fridges and fans. So I'm going to look for a housewife who has children and I'm going to see if they really deserve it and then donate the refrigerator which is back at the hostel. I'll collect that. So that's in the later part of the video. For now, the story is that I did not want to give cash. Also, I met one beggar aur maine usse pucha tha ki do you need money, do you know? But he said, no, I don't need money, mujhe paise nahi chahiye because my father is a drug addict. He'll take the money, he'll sell everything and then he'll do drugs. So I have to see the real families who deserve it and who actually will take benefit from it. So I'll see you on the other side. Goodbye.
ओके सो हम ऊबर से उतर चुके हैं और हम अभी लाइंस एरिया में हैं। यहाँ पे ऐसे ऐसे छोटे से घर बने हुए हैं जिनमें बिजली तो है पर पीपल लिव इन अ सिंगल रूम, फैमिलीज ऑफ 5-6-7 पीपल लिव इन वन रूम, दे कुक इन द सेम रूम, दे स्लीप इन द सेम रूम। व्हाट वी विल डू द प्लान इज के हम किसी से मिलेंगे ऑफ कैमरा, पहले उनसे परमिशन लेंगे और उनको एनालाइज करेंगे उनकी सिचुएशन को, एंड इफ दे अग्री टू एक्सेप्ट गिफ्ट देन वी विल टॉक टू देम एंड आस्क देम अबाउट देयर स्टोरी, सो मे बी यू गेट टू नो देम इन अ मोर क्लोज वे। फिलहाल हम यहाँ से लेफ्ट टर्न ले रहे हैं और दिस विल हेल्प अस अंडरस्टैंड देयर लाइव्स बेटर एंड दिस विल हेल्प अस मेक दिस जेस्चर ऑफ कंपैशन अ बिट मोर रियल। सो आई विल सी यू लेटर। There are some visuals of the place that I'm in. This is the main door of the gate. So let's show you around. Okay, we have met Sean on way to our look for the person. And Sean is saying that he knows someone who really deserves it. And he lives here. Sean, salam karo. Salam alaikum. So, Sean is going to take us there. And he says, ek boodi amma hai jinke ghar mein nahi hai aur wo. Let's see. Okay, so we have, with the help of Sean, we have found an old lady who doesn't have a refrigerator. She doesn't actually have money for the roof, so all the rainwater, whatever rain, little amounts of rain in Karachi, they're actually in her room and it's wet. She has 1.5 room, one room for sleeping and another half for cooking as and bathing. Let's ask some questions. Assalamu alaikum. Aapka naam kya hai? Munawar Jahan. अच्छा तो आप बताएं अपने बारे में कुछ, आप रहती कैसे हैं, आपके बच्चे कितने हैं? देखो बेटे जो हालत है तुम्हें पता है, ये भी नहीं कि दो बजे के इतने छत भी हो जो किराए पर मैं किसी को दे दूँ कि मैं अपने बस खा रही हूँ, इधर भी तो समझ जाता है अल्लाह देता है, अल्लाह का रसूल देता है। ये बुजुर्ग अल्लाह के प्यारे बहुत फ़ख अब्दुल कादर जीलानी पंजतन मौला मुश्किल को शादी ख्वाजा गरीब नवाज भाई ख्वाजा रोशन जमी दीदी चौखट के सदक़े में मेरे बेटे भीख मांगती मोहम्मद के नाम। तो आपके बच्चे हैं? हाँ बच्चे हैं। आपके साथ रहते हैं? नहीं मेरे साथ नहीं रहते, ये लड़कियाँ रहती हैं मेरे साथ। अच्छा लड़कियाँ आपके साथ रहती हैं? लड़कियाँ रहती हैं। और अभी इनके घर में इनकी बहू आई हुई है और हाँ, ये जो सारे बच्चे आपको हाँ, नजर आ रहे हैं ये एक ही बेटा ये अलग रहता है। अच्छा ये आज संडे की छुट्टी की वजह से आपके पास आए हैं। तो दादी आप खाना खुद बनाती हैं? बेटे मैं बनाती हूं अपना बच्चों के लिए। जब जब मुझे ये फ्रिज देना था किसी को तो मेरा दिल कर रहा था कि किसी खातून को दूं जो दिन में खाना दो दफ़ा बनाती है। लकी मरती है, लकी ये मैंने तो कुछ नहीं किया इसमें, तो अल्लाह ताला की मेहरबानी है, आपके नाम से लिखा हुआ था तो मैंने इसलिए सोचा आपको देने के लिए ताकि आप दिन में एक दफ़ा खाना बनाएं और वो ठंडा रहे शाम तक, ख़राब ना हो मौसम की वजह से। बस मुझे तमन्ना है मक्के मदीने उम्र पहुँचवा दूँ मुझे बस बेटे मेरी, और आर्जी यही है क्या पता मेरा वहीं दम निकल जाए, अल्लाह ताला वहाँ पर मेरी मिट्टी अजीज हो जाए। क्यों बेटे हुक्म रब्बी सरकार के पास चली जाऊँ, अच्छी बात है अगर वापस भेजेंगे वापस आऊँगी, नहीं तो मैं अपना अल्लाह गुजार हो जाए। बनवाए तो है बेटे मैंने, 5-15 दिन में मिलेगा, आप पैसे की ज़रूरत है, पैसे मिल जाए हो जाए तो जब मैं जा सकती हूँ बेटे। अल्लाह तुम्हारी तंदुरुस्तियाँ रखे, अल्लाह ताला कोई सबब करे कि आप किसी तरीके से उम्रे पे चले जाएं, हज पे चले जाएं, वहाँ पे दीदार करें और हमारे लिए भी थोड़ी दुआएं मांगे इंशाल्लाह, सबके लिए दुआ है। और अल्लाह ताला आपको सेहत दे, अल्लाह सबके लिए दुआ है, सबके भले में अपना भी भला करे, मेरा भी भला करे रब्बी अपने हबीब के सदके में, वो बड़ा रहीम है।
आप और कुछ बताना चाहेंगे कि आपके महीने का खर्चा कैसे चलता है? राशन भी बाहर जाता है, माँ से बेचारा बच्चा दिलवा देता है तो बेटे गुजार। अल्लाह का नाम है, मोहम्मद का कलमा है बेटे मेरे पास। मैं यही कहती हूँ, मैं लेकर खा के मुकरूंगी नहीं बेटे, अल्लाह ही आसरा बनाएगा, अल्लाह का रसूल आसरा बनाएगा। आमीन। इसके अलावा कोई नसीहत करना चाहेंगी हमें आप? बोलो बेटे, जो बोलो, मैं क्या कर सकती हूँ, मैं दुआ ही दे सकती हूँ आप लोगों को सब। चलिए अल्लाह करे कि तो So this is what Dadi had to say about her house and how she lives. We will request her to show us around the house, and it's very hot in here. They do not have, they have a fan, but I don't think it works. And the fan part will be a surprise for them. Filhal, they know that they are getting a refrigerator, which is actually going to help them. So, आप हमें अपने घर के आसपास दिखाएंगे कि आप कैसे रहती हैं, कहाँ सोती हैं, ताकि मेरे यही सोती मैं। हम उठ के देखते हैं। हाँ, लेकिन मैं यही लेटती हूँ, यही बैठती हूँ। अच्छा, बच्चे हैं छोटे छोटे बच्चे। ये आपका पलंग है? हाँ। अच्छा, आप टोटल कितने कितने लोग रहते हैं इस घर में? चार पाँच रहते हैं, बेटे चार बेटियाँ। चार बेटियाँ हैं, आप हैं और एक बेटी और है। और आप गई भी है। बहुत ज्यादा तमन्ना है कि आप किसी तरीके से उमरा पे जाएं। Well, if you're watching this and you can afford, and you can afford to take Dadi for Umrah, please do it. And if you have the means to somehow take her to the holy place, it's going to give you a lot of reward. तो आप दिखाएं और बाकी किचन अपना दिखा सकती हैं आप? ये ये बेटे ये बना रही है, देखो तुम्हारे सामने। आप हमारे साथ चलें। हाँ ये बेटे ये ही है, देखो तुम्हारे सामने। These are all children behind the me. जो हाल है बेटे ये देखो। जी एक सेकंड। यहाँ है। चूल्हा बनकर। हम चूल्हा बनकर। ये आपका किचन है? हाँ बस ये। और यहाँ पे आपका सामान है, ये आपका राशन वगैरह और ये आपका चूल्हा है। हाँ बेटे। जी दादी। और यहाँ पे आपके मुर्गे भी हैं? अभी जानवर पाल लेती हूँ, क्या करूँ? दादी वॉशरूम कहाँ पे? ये so I was telling you they have a half room. The half room is the one room that was behind me is for sleeping, and this half is for kitchen and half is used as a washroom. So can you imagine the proximity between their toilet and the place they cook at? So I can't explain. यहाँ पे दादी ये आपका वॉशरूम है? हाँ बेटे। ठीक है। और एक टंकी भी इतनी मेरे इस तरफ से क्या है? ये टंकी पानी वानी भरने के लिए। आपके यहाँ लाइन से पानी नहीं आता है? नहीं बेटे, मजबूरी हूँ मैं, जैसे भी गुजारा अल्लाह अल्लाह का रसूल करवा दिया। हर किसी से मांग लेती हूँ ढेर सी पानी। ठीक है, तो सामने जो कुछ पड़ा तो पानी जमा करना पड़ता है और भर के रखना पड़ता है। जमा करना पड़ता है। ठीक है। और कुछ है यहाँ पे जो आप बताना चाहेंगे हमें आपके घर के आस पास? बेटे अल्लाह का अल्लाह का क्या कहेंगे, कहते ना अल्लाह ताला वसीला अपना भी बनाता है बंदों का। Her unshakable faith is very evident as how she explains everything around this house and showing us with so much confidence and faith in Allah that this is beyond understanding house. And this is her health, she is so weak. And yet she cooks twice a day for herself or her family. तो दादी आज क्या बनाया खाने में? बेटे चावल पकाए। आप दिखा सकती हैं? ले लो, आप ले लो। मेरे बच्चे की क्या? मैं खाना खा के आया हूँ बस। नहीं, आप दिखा दे, चखने कोई थोड़ी है, मेरे बच्चे कोई तुमसे ज्यादा थोड़ी। जरूर जरूर दे दिए, निकाल के दे, खाएंगे बच्चे मेरे। अम्मी का हम खा के आए हैं खाना। नहीं बेटे, मेरे बच्चे कोई थोड़ी है, देखो क्या पता तुम्हारी दुआ से तुम्हारी बरकत से अल्लाह ताला मेरे आमीन आमीन। अल्लाह ऐसा करे कि किसी तरीके से आप उम्रा पर चले जाएं। बेटे मेरी, मुझसे जितना हो सकता है मेरी ये दुआ है तुम लोगों के सबके लिए दुआ। जी आप क्या? मैं एक मेडिकल स्टूडेंट हूँ, मैं डॉक्टर बनूंगा 2 साल में। तो मेरे पास एक नया फ्रिज था, मैं ढूंढ रहा था कि कोई ऐसा गरीब हो जिसके घर में फ्रिज ना हो और वो फ्रिज एक ले ले। कुछ भी नहीं है मेरे पास बेटे। जी जी दादी। फिर जैसे हाँ अच्छा, ये आपकी क्या लगती हैं?
पोती ये आपकी पोती है हाँ, आप भी आज यहाँ संडे की वजह से छुट्टी पे आई हैं आप स्कूल जाती हैं कौन सी क्लास में पढ़ती हैं फाइव क्लास में ये भी बेटे ग्रेट जॉब पढ़ाई करते रहना और ये कौन है ये भी पोता है आपका नाम क्या है तलहा तलहा कौन सी क्लास में केजी पढ़ते नहीं है केजी वन पढ़ते नहीं है सही से अच्छा मतलब ये बच्ची और आप नहीं पढ़ती हैं आपका नाम क्या है आपने किस उम्र तक पढ़ा है किस क्लास तक पढ़ा आपने फोर क्लास तक और उसके बाद पढ़ाई छोड़ दी आपने क्यों और अम्मी ने छुड़वा दिया था अम्मी ने छुड़वा दिया था आप इनकी पोती हैं जी अच्छा, ये मेरे पास ही रहती है बच्चे अच्छा ये आप दादी के पास रहती हैं अच्छा ठीक है और आपका नाम सदफ आप क्या करती हैं पढ़ने जाती बता दें आप कौन सी क्लास में अच्छा अभी सिर्फ मदरसा जाती हैं स्कूल ज्वाइन करना है आपने स्कूल ज्वाइन करना है इंशाल्लाह आप बहुत अच्छा पढ़ेंगी और आगे बढ़ेंगी तो स्कूल जाएंगी सही है हाथ मिलाएं तो मैंने आपका एड्रेस ले लिया है मैं इंशाल्लाह एक घंटे में वापस आऊँगा फ्रिज लेके तो तुझे खुशहाल दिखाए तुझे कामयाबी करे मेरे माता गौस पाक अब्दुल कादर जिलानी के सदके आमीन आमीन बेटे मैं तो यही दुआ दे सकती हूँ मेरे पास इस काबिल नहीं हुए जो मैं वो खुद ही किसी को So she is also a patient of hypertension. She is being treated at the National Institute of Cardiovascular Diseases, right where we adjacent to our hospital. And she is taking a lot of medicines for her. And she is currently showing me how the treatment is going along. And she says that she doesn't pay for her medicines. Her medicines are taken care of by an NGO. So that's a plus point. That she doesn't have to rely on anyone for that. And I hope she gets better as soon as possible and goes to Umrah. Very, very hot inside. They do not have a fan, they do not have a refrigerator there. Meals are cooked, so I'm gonna go back and get the refrigerator and give it to them along with the fan, the mist fan, so that they live in a bit of relief. See, Dadi is wiping her sweat. तो मैं आता हूँ एक घंटे में वापस अच्छा मेरे बच्चे अल्लाह तेरी तंदुरुस्ती तो आप यहीं हैं ना हाँ मैं यहीं हूँ मेरे बच्चे अल्लाह तेरी तंदुरुस्ती रखे रब्बिल आलमीन तुझे कामयाबी करे जिस उमंग में है अल्लाह वो तेरी बेड़ा पार कर दे अपने हबीब पे I am feeling a lot of melancholy in my heart right now that there are people who do not have clean water to drink who do not have food to eat their toilets is The toilets are adjacent to the kitchen and they have this unshakable faith that helps them live. What we're gonna do is we are heading, we're leaving this society, let me show you. It's a very congested area, so we're leaving this. It has these narrow by lanes. We are leaving this place and we are finding a pickup truck. We'll take it to the hostel. I'll load the fridge, me and my friends, we'll load the fridge in the truck, we'll come back here and give it to Dadi. And bring some smiles. And I again tell you, I know I do not have a lot of subscribers, I have just 450. And if you're one of the people who can afford to send someone for an Umrah, this woman deserves it. Her faith is at the pinnacle and she really wants to go there before she dies so please do it if you can my friends are looking for a pickup truck I'll see you in the hostel when we load the fridge goodbye